ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين الذين أذهب عنكم الرجس أهل البيت وطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد وقال الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن اللهم الصابرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج. تمام تعریف اس خداوند عالم کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. اذان گرامی محبان اہل بیت، بی بی زہرا کے ماننے والوں اور ان کے چاہنے والوں، سلسلہ مجالس اور عنوان ہمارا باد کربلا، مصیبت و مصائب اہل حرم. وہ اہل حرم، وہ اہل بیت کہ جن کی زندگی مصائبوں میں گھری ہوئی ہے، اور روایتوں میں ملتا ہے کہ اس طرح سے اذیت انہیں دی گئی، اس طرح کے مظالم ان پر ڈھائے گئے کہ پوری زندگی ہمارے لیے اگر روتے رہے اور پوری زندگی اگر ہم مصائبوں کو سنتے رہے تو ہم پورا سال اپنے غمگینی میں گزارے گے. لیکن اہل بیت نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہماری خوشیوں میں خوش ہو جاؤ اور ہمارے غموں میں غمگین ہو جاؤ. اذان گرامی، یہ ایام عزا، مجلس و ماتم، عزاداری ہم اپنے اپنے گھروں میں منا رہے ہیں. دعا کرے پروردگار عالم اس حالات کو بہتر حالات میں تبدیل فرما دے، کیونکہ عزیزان گرامی ہر غم برداشت ہے، ہر درد تکلیف اٹھائی جا رہی ہے، لیکن یہ غم ہم سے برداشت نہیں ہو رہا کہ اہل بیت علیہ السلام کے مجلسوں کو اور ان کی عزا خانوں کو ہم اپنے گھروں میں تک ہی سیمت رکھیں. لہٰذا علماء کرام کے بتائے ہوئے باتوں پر عمل کر کے آن لائن کے ذریعے مجلسوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے. عزیزان گرامی، ہم کہیں نہ کہیں امام حسین علیہ السلام کے غموں کو 10 دنوں تک کے لیے محدود کر چکے ہیں، جبکہ اہل حرم پر مصائب، مصیبتیں 2 مہینے 8 روز تک گزاری گئی. پورا سال اہل حرم نے مصیبتوں کو اٹھایا ہے، لیکن ہم تک کے لیے اتنا ہی وقت قرار دیا کہ ایٹ لیسٹ ہم اتنا غم ضرور منائیں. ان غموں میں ایام زینبیاں آئی، ان غموں میں یہ تمام تاریخیں آئیں. عزیزان گرامی، کربلا میں کچھ ایسی خواتین، کچھ ایسی بیویاں گزری ہے کہ جو ایسے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی کہ جن کا خاندان، جن کے حسب و نسب، جن کے والد والدین بہتر قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، بہتر زندگی انہوں نے اپنے والدین کے گھروں میں گزاری ہے، لیکن جب بنی ہاشم کے خاندان میں ان کا عقد ہوا ہے تو انہوں نے اپنی تمام زندگی کو صرف کر دیا معصومین علیہ السلام کے قول کے بتائے ہوئے راستوں پر، ان کے بتائے ہوئے
किरदारों पर। ऐसी कुछ बीवियाँ हमारे दरमियान में हैं जिससे जिसे हम उम्मे रबाब कहते हैं, जनाब उम्मे फरवा कहते हैं, जनाब उम्मे लैला कहते हैं। इंशाल्लाह हम उन बीवियों के बारे में भी थोड़ा थोड़ा तस्केरा करते चले जाएंगे ताकि हम उनकी सीरत से कुछ अमल कर सकें कि वाकई जिन्होंने अपनी औलादों को कुर्बान किया खरब बला में, उनकी हालात, उनकी ज़िंदगी, उनका सब्र कैसा होगा। हमारे लिए तसव्वुर करने के लिए काफ़ी है कि अगर कोई जवान वालिदैन अपनी औलाद को परवान चढ़ाते हैं, जवानी तक पहुंचाते हैं, और वो जवान अगर शहादत की इजाज़त मांगने आए तो उन वालिदैन पर क्या गुज़रती है। ये जनाब उम्मे लैला थी बीबी के जिसने अपनी औलाद को कुर्बान होने के लिए तैयार किया और ये कहा कि जाओ और जाकर अपने बाबा पर कुर्बान हो जाओ। जिस माँ ने अपनी औलाद को परवान चढ़ाया, अज़ीज़ान गिरामी, रवायत के जुमले हैं कि शहादत जनाब अली अकबर के बाद की कैफियत ये थी कि जब बीबियों को कैदी बनाया गया और कूफा और शाम के बाज़ारों में ले जाया गया, कल की मजलिस में मैंने आपके सामने बयान किया था कि किस तरह से जालिमों ने एक एक के सरों को अपने हमरा ले लिया था अहले बैत अलैहिस्सलाम। तो रवायत के जुमले हैं, रवायतों में मिलता है अज़ीज़ान गिरामी कि जब जनाब अली अकबर का सर सामने था, नौके नैजा पे बुलंद था, और जनाब उम्मे लैला जो कि वालिदा माजिदा कैदी बनी हुई थी, तो रवायत के जुमले हैं कि जब जब जहाँ जहाँ से ये नौके नैजा पे जनाब अली अकबर का सर जाता था तो लोगों की ज़बानों पर ये जुमले हुआ करते थे कि काश इस जवान की माँ मर गई। और जब ये पूछते थे कि आखिर क्या सबब है कि इस तरह से कह रहे हो, तो कहा कौन सी माँ ये गवारा करेगी कि उसकी जवान के सर को नौके नैजा पे बुलंद किया गया। सलाम हो उस उम्मे रबाब पर, सलाम हो जनाब उम्मे लैला पर कि जिसने अपनी औलादों को कुर्बान किया, राह खुदा में तकसीम किया और उसके बाद दीन मज़हब को बुलंद करने के लिए, दीन मज़हब को पहुँचाने के लिए जिन्होंने कर्बला तक का सफ़र तय किया। अज़ीज़ान गिरामी, कल हमने जाना था कि जब ये दाखिले कूफा हुए हैं तो दारुल अमारा को किस तरह से सजाया गया, और मैंने कल आपसे वादा किया था कि वो चंद जुमले जो जब कूफे में दाखिल हुई है शहज़ादी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, तो किस तरह से बीबी ने अपना इंट्रोडक्शन दिया, किस तरह से बीबी ने अपना तारुफ़ करवाया। रिवायतों में मिलता है अज़ीज़ान गिरामी के, कल मैंने आपके सामने बयान किया था कि अब्दुल्ला बिन यजीद के जो यजीद की जानिब से अपॉइंट किया गया था कि कूफे के हालात को वो मद्देनज़र रखे कि कूफे के हालात कैसे, क्योंकि ऐसा नहीं था कि कूफे में सिर्फ मुशरिक और मुनाफिक थे, ऐसे भी लोग मौजूद थे कूफे में कि जो इमाम के मोहब्बत करने वाले, इमाम के मानने वाले, इमाम के चाहने वाले। तो अब्दुल्ला बिन यजीद ने ये ऐलान करवाया था, मैंने कल आपके सामने बयान किया था कि इसने ऐलान करवाया था कि कोई भी मर्द अपने साथ में कोई हथियार ना रखे और कोई अपने घरों में भी हथियार ना रखे, क्योंकि उसे खौफ सता रहा था। और उसके बाद में उसने एक ऐलान करवाया था कि यहाँ से एक ऐसे कैदियों का काफिला गुजरेगा कि जो उन पर अगर अजियत पहुंचाएगा, उन्हें तकलीफ देगा, तो यजीद के दरबार से वो सोने के अशरफिया और सोने के दिरहम पाएगा। चौथे इमाम के जुमले हैं कि चौथे इमाम बयान करते कि कूफे के बाज़ारों में और कूफे के उन गलियों के उन रास्तों पर हम पर सबसे ज़्यादा जुल्म हुआ, सबसे ज़्यादा अजियत। कहते कि कुछ अब्दुल्ला बिन यजीद ने कुछ लोगों को हुक्म दे दिया था, उसके ग़ुलामों को कहा कि जब ये असीरों का काफिला, असीर कैदियों का काफिला जब यहाँ से गुजरे तो उन पर अजियत नाजिल करना। तो क्या अजियत? कहा जो तुम कर सकते हो करो।
तो रिवायत में मिलता है कुछ ऐसे अफराद जालिम वहाँ मौजूद थे उन गलियों में उन बाज़ारों में कि जहाँ से लश्कर कूफे में असीरों का दाखिल हुआ है, काफिला दाखिल हुआ है, तो कई लोगों ने अपने अपने घरों की छतों से गर्म पानी अल हरम अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया, दाखिल किया। और रवायत में मिलता है कि जब ये गर्म पानी गिरा है तो बीवियों के अंदर एक अजीब कैफियत तारी हो चुकी है। तसव्वुर करें अज़ीज़ाने किराम कि हमारा कहना आसान है, आपका सुन लेना आसान है, लेकिन जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह के जो बाद करबला बीबी ने न मुस्कुराया है न बीबी किसी खुशियों में शामिल हुई है, तसव्वुर करें लम्हे दर लम्हे बीबी को क्या अज़ियत। उसके बाद कुछ ऐसे लोग कूफे के उन बाज़ारों में उन गलियों में मौजूद थे कि जिन्होंने सदक़े की खजूरें फेंकी, और जब बच्चे भूख और प्यास की शिद्दत से अपनी माँ के पहलू से चिपके हुए थे, लिपटे हुए थे, तो खजूरें फेंकी सदके की और ये कह के फेंका कि ये मेरी औलाद का सदका है, ये मेरी घर वालों का सदका है। और जनाब उम्मे कुलसूम से ये बर्दाश्त न हुआ और बीवी के ज़बान से जुमले निकले कि हम अहले हरम है, हम अहले बैत है, हम आले रसूल है और हम पर सदका हराम है। और बीबी ने उन्हीं खजूरों की जो गिरी हुई खजूरें थी जो सत्य की फेंकी हुई थी बीबी ने उन्हें जमा किया और वापस उन्हें आता है। इस कदर जुल्म था अज़ीज़ाने गिरामी, रवायत में मिलता है कि जब उस बाजार से गुजारा गया तो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने बालों से अपने चेहरे को छुपाए हुए थी, और जब दाखिल हुई है ना जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा तो लोगों ने एक हंसी का कोहराम बर्पा किया। और जब उस हंसी का कोहराम बरपा हुआ है तो एक मर्तबा के लिए बीबी ज़ैनब ने उस वक्त लहजा मौलाए कायनात के लहजे में बीबी ने खुतबा दिया, और उस खुतबे में बीबी के सबसे पहले जुमले ये थे कि सारी तारीफ उस खुदावंदे आलम के लिए है कि जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, जो तमाम जहानों का पालने वाला है। और उसके बाद में बीबी ने ये जुमले बयान किए कि ऐ कूफे वालों, आज तुम हमें देख के रो रहे हो या कुछ तुम में ऐसे जो हमें देख के हंस रहे हैं, क्या तुम भूल गए कि तुमने ही हम पर ये जुर्म ढाया है? हमारे भाई को खत लिख लिख के तुमने बुलाया, और जब वो आ गए अपनी औलादों के साथ, अपने घर वालों के साथ, अपनी औरतों के साथ, तो तुमने उनसे बैयत तोड़ ली और उनसे मुकर गए, और आज उनकी शहादत के बाद उनके अहले हरम को असीर कर दिया गया। आज हमारे सर हमारे साथ हमारे वारिस मौजूद नहीं है, और हमारे वारिसों के सरों को तुमने नौके नेजा पे बुलंद किया। बीबी का ये तुलानी खुतबा जो था ना, इसे सुनकर लोगों के आंखों में आंसू रवा थे और एक कोहराम रोने का बरपा था। जब ये कोहराम रोने का इस कदर बरपा था तो इन रोने की आवाज़ को सुनकर जब बीबी खुतबा दे रही थी तो बीबी के इस तुलाने खुतबे को सुनकर तमाम लोगों के दिल जो थे ना वो झिझोड़ दिए थे। बीबी बताया था कि हम कौन हैं, हम वो हैं कि जिसके घर में कुरान नाजिल हुआ, हम वो हैं कि जिसके घर पर आकर फरिश्ते अपना सर झुकाया करते, हम वो है कि जिसके दरवाज़े पर आकर मलिकुल मौत ने मेरे नाना की रुकब्स की थी, जिसने इजाज़त तलब की थी, हम वो है कि जहाँ पर रिजवान फरिश्ता दर्जी बन बन कर आया, तारुफ करवाया है बीबी ने, अपना तारुफ कर। इसके बाद कोहराम बरपा हुआ, रोने की आवाज़ें बुलंद हुई, और जब ये रोने की आवाज़ें बुलंद हुई तो उसके बाद हमारे मौला सज्जाद ने खुतबा दिया, और इमाम ने फरमाया कि जो मुझे जानता है वो जानता है, जो नहीं जानता मैं उसे बता रहा हूँ कि मैं कौन हूँ। और मौला बयान करते कि मैं अली इब्न अल हुसैन हूँ, मैं वो हूँ कि जो अपने दादा की गोद में परवान चढ़ा, जिसने अपने बाबा की नसीहतों पर अमल किया, और उसके बाद बयान किया कि क्या तुम भूल गए कि जो सर नौके नैजा पे बुलंद है वो हमारे मजलूमों के सर है, कि जिस सर पर
जिस गले पर मेरे नाना बोसा लिया करते थे तूने उसे आज नोके नैजा पे बुलंद कर दिया। और उसके बाद कहा कि वाय हो तुम लोगों पर कि जो तुमने हम पर ये जुल्म ढाया कि मुझे कैदी बनाया और हमारी औरतों के सरों से चादरें छीन, हमारे बच्चों को लावारिस कर, और इस पर भी तुम न ठहरे कि तुमने हम पर ये जुल्म ढाया कि हमारे बच्चे तक को तुमने तमाचे लगाए, उन्हें ताजिया में मारे। अज़ीज़ाने गिरामी, जब यह खुतबा तुलानी शुरू था ना, अभी दरबार में नहीं पहुंचे, अभी इब्ने ज़ियाद की खिदमत में नहीं पहुंचे, ये रास्तों में मेरे मौला ने खुतबा दिया, रास्तों में जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह ने खुतबा दिया। और जब रोने की आवाज़ें बुलंद हो गई ना, फिर इमाम ने फरमाया, फिर से मेरे मौला ने फरमाया, क्या फरमाया कि खुदा उस पर लानत करे कि जो हम पर रहम करने के बारे में सोचता तो है लेकिन अपनी आवाज़ों को बुलंद नहीं करता। और इसके बाद फरमाया कि हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल कि जिन पर रहम करने के बारे में तुमने तसव्वुर तो किया लेकिन तुमने उस बात पर अमल नहीं किया। और जब फिर चौथे इमाम ने इस तरह के जुमले कहे, कहा कि हमारे नाना की बातों पर पैरवी और अमल तुम नहीं करते, और फिर मौला ने बयान किया क्या तुम जानते हो कि हम पर क्या क्या जुल्म ढाए गए, और मौला ने यह भी बताया कि शाम गरीबा हम पर क्या मजालिम ढाए गए, किस तरह से हमारी औरतों के सरों से चादरें छीन ली गई। अब जब ये आवाज़ें इस कदर मेरे मौला की बुलंद थी तो तमाम कोहराम बरपा था और इस कदर रो रहे थे और मौला से कह रहे थे कि मौला हम आपके पैरोकार हैं। तमाम कूफे वालों ने जब ये कहना शुरू किया, मौला कहते कि ना तुम हमारे पैरोकार नहीं हो, अगर तुम हमारे पैरोकार होते तो हम पर ये मजालिम तुम न ढाने देते। और उसके बाद रिवायतों में मिलता है अज़ीज़ाने गिरामी कि हर एक ने मौला से कहना शुरू कर दिया कि मौला हम आप पर जान कुर्बान करते हैं, मौला हम आप पर अपनी जानों को निसार करते हैं। और उसके बाद कहा कि मौला क्या आप जानते हैं, बयान किया का मौला अगर आप हमें हुक्म दे, आप जिससे कहेंगे हम जंग करेंगे, आप जिससे कहेंगे हम उससे सुलह करेंगे। मौला ने कहा वो वक्त गुजर गया जब मेरे बाबा ने हलमिन की सदा कही थी, जब हलमिन ना सेरिन अंसुर ना कहा था और मेरे बाबा ने कहा था क्या कोई है जो हमारी मदद और नुसरत कर सकता है, उस वक्त तुमने हमारे बाबा की सदाओं पर लबैक नहीं कहा, और अब तुम हमसे कह रहे हो कि मौला इजाज़त दे दे ताकि हम आप पर किए गए जुर्म का बदला ले सके। अज़ीज़ान गिरामी, उसके बाद मौला का जब ये खुतबा तुलानी शुरू था और लोग जब मौला को अपने वादे अपने दावे कर रहे थे कि हम आप पर कुर्बान हैं, उस वक्त रवायतों के जुमले बयान करते हैं कि एक मरतबा उमर साद ने कहा यहाँ से लश्कर को आगे बढ़ाया जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए कि पूरे कूफे में कोहराम बरपा हो जाए और हम जो जीतते जीतते जंग है वो हम हार जाए। और रिवायत में मिलता है अज़ीज़ाने गिरामी, उसके बाद वो वक्त आया कि उसी बाज़ारों से उसी लश्कर को कूफे काफिले को गुजारा गया। तारीख बयान करती है जहाँ पर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह उन तकलीफ़ों को देख रही थी, उन मुसीबतों को देख रही थी, किसी रास्तों पर बाबा याद आते थे, कहा यही वो गली है जहाँ से हमारे बाबा ने हमें गुजारा था, तो तमाम लोगों ने अपनी अपनी दुकानों को बंद कर दिया था, ना महरम मर्दों ने अपनी नज़रों को झुकाया था, लेकिन आज उसी कूफे के बाज़ारों से, उसी कूफे की गलियों से, उसी कूफे के मोहल्ले से मौला से कह रही है कि बाबा आपकी बेटी को गुजारा जा रहा है, और ऐसे गुजारा जा रहा है कि जहाँ ज़ैनब कैदी बनी हुई है, हाथों में रसन बंधी हुई है, और ये बयान करती बीबी कहती जा रही है ऐ बाबा जानते हो जिस अब्बास पर मैं फ़ख्र किया करती थी आज मेरे अब्बास का सर नौ के नज़ा पे बने। अज़ीज़ाने गिरामी, रवायत के जुमले हैं जब जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह किसी खुतबे के किसी जुमले को बयान करती थी नौके नेज़ा से मौला अब्बास का सर गिर जाता था, मौला अब्बास का सर उतर जाता था, उमर साथ फिर गुलाम को हुक्म देता था कि सर अब्बास को फिर नौके नेज़ा पे बुलंद किया जाए, फिर वो सर ज़मीन पर गिर जाता था। तारीख का जुमला है न जाने कितनी मरतबा मौला अब्बास के सर को बुलंद किया गया, कितनी मरतबा सर अब्बास ज़मीन पर आए,
एक मरतबा उमर साथ हाथों में ताजियाना लेता है और ताजियाना लेके मेरे मौला के पास आए, और आने के बाद मौला सज्जाद से कहता है कि ऐ सज्जाद, कई मरतबा हमने अब्बास के सर को बुलंद किया, उतनी ही मरतबा अब्बास का सर जमीन पर आया। अब्बास के सर से कह दो कि सर अब्बास नौके नैजा पे बुलंद। रिवायत के जुमले अजीजान गिरामी, मौला सज्जाद ने अपने हाथों को जोड़ा, जोड़ कर कहा चचा जान के मुझे इतने ताजियाने लगाए गए, इतना पैदल चलाया गया कि मेरे पैरों में वरम आ चुकी। चचा मुझ में जब तो ताकत बाकी न है, इतना बताइए कि आपका सर नौके नैजा पे क्यों नहीं ठहरता। सर अब्बास ये आवाज़ आई कि ऐ मेरे बेटे सज्जाद, ये सर कैसे नौके नैजा पे ठहरे कि जिसकी शहजादियों के सरों पर चादरें नहीं। मौला सज्जाद ने जब ये जुमले सुने एक मरतबा उमर सआद से कहते, उमर सआद अगर तुम चाहते हो कि नौके नैजा पे मेरे चचा का सर बुलंद हो जाए और सर ठहर जाए, तो तुम मेरी फूफियों के सरों को चादरों से ढक दो, चादरें अता कर दो। उमर सआद ने कहा ये तो नहीं हो सकता, मुझे ये गवारा नहीं है कि मैं जैनब के सर पर चादर दे दूँ। तो मौला सज्जाद ने कहा कि फिर मेरे मौला अब्बास का सर नौके नैजा पे बुलंद नहीं हो। उमर सआद ने कहा कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। तारीख का जुमला है जज़ाने गिरामी, एक ऊँट को मंगाया गया, रसन रस्सियों को मंगाया गया मोटी मोटी। मौला अब्बास के सर को ऊँटों के टापों से बांधा गया, ऊँटों के पैरों से बांधा। जैसे जैसे ऊँट दौड़ता जाता, मौला अब्बास का सर ज़मीन पर अल्लाह अकबर टकराता जाता। तस्वुर करे जिस बहन को इतना फक्र था अब्बास पर, जब जनाब जैनब के सामने ये सितम मौला अब्बास के सर के साथ हो रहा था, तो मौला बहन कैसे बर्दाश्त करे। इसीलिए कहते हैं अजीजान गिरामी कि मेरे मौला कहते हैं कि खुदा मुझे अगर उम्र तवील अता करता है, ये मसाइब मेरे लिए काफ़ी है जो मेरे जिगर को छलनी छलनी कर दे। अजीजान गिरामी, जब ये लश्कर गुजरा है ना, और जब ये मोहल्लों से और गलियों से गुजरने लगा काफिला असीरों का, तमाशा देखने वाले तमाशा देख रहे हैं, लोग अपने कोठे पर चढ़ चढ़ के तमाशा देख रहे, अपने छतों पर चढ़ चढ़ के तमाशा देख रहे, उन तमाशा देखने वालों में एक ईमान की चाहने वाली रहा करती थी जिसका नाम था उम्मे हबीबा। बस मैं मसाइब के जुमलों पर आ रही हूँ, कल इंशाल्लाह आपको बयान करूँगी कि अहले बैत अलैहिस्सलाम इब्ने ज़ियाद के दरबार में कैसे दाखिल हुए, क्या मजालिम पेश आए, किस तरह से इब्ने ज़ियाद ने जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के साथ किस तरह का बर्ताव किया, मौला सज्जाद पर क्या गुजरी कि जब उस दरबार में अपनी फूफियों को लेकर बरहना सर मौला सज्जाद दाखिल। अजीजाने गिरामी जब कूफे में मौजूद थे, तमाशा देखने वाले थे, उनमें कहते कि जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा वो बीबी थी कि जो अपनी माँ से अपनी फूफी से लिपटी हुई कहती है फूफी अम्मा प्यास मारे डाल, ये सकीना मर जाएगी। और तारीख बयान करती है अजीजाने गिरामी कि जब ये जुमले सुने हैं तो एक लम्हे के लिए, एक वक्त के लिए उम्मे हबीबा का जिगर तड़प गया। जनाब जैनब सलामुल्लाह के पास आई और आने के बाद पूछा क्या सबब है, ये बच्ची क्यों रोती है। बीबी ने जवाब दिया बच्ची यतीम है, इसका बाबा मारा गया और बहुत प्यासी। उम्मे हबीबा ने कहा कि मैं अभी पानी लेकर आती, घर गई कुजे में पानी लिया, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह के पास आई और एक मर्तबा वो पानी का कुजा उस बच्ची को दिखाया। बच्ची खुश हो गई और सोचा आज मुझे पानी मिल जाएगा।
रिवायत में मिलता है जिजाने गिरामी कि एक मरतबा उम्मे हबीबा ने उस पानी के कुजे को थोड़ा सा पीछे किया और पीछे करके कहते कि मैंने सुना है कि यतीमों की दुआ बहुत जल्द कबूल होती। जनाब जैनब ने कहा क्या चाहते हो? कहा कि मैं चाहती हूँ कि ये बच्ची मेरे लिए दुआ कर दे। कहा है मेरी सकीना पानी बाद में पीना, पहले इस चाहने वाली की दुआ को कबूल करवा ले, दुआ कर दे। जनाब सकीना ने कहा कि बीवी बयान कर क्या दुआ। कहा मेरी तीन दुआएं हैं, मेरी पहली दुआ यह है कि खुदा जैसे तू यतीम हुई है वैसे मेरे बच्चों को यतीम ना बनाए। तारीख का जुमला है। हाथ को जनाब सकीना सलामुल्लाह ने उठाया, उठा के कहते परवरदिगार जैसे सकीना यतीम हुई है ऐसे इसकी औलादों को वैसा यतीम ना कर। कहा बताओ तुम्हारी दूसरी दुआ क्या है? कहा मेरी दूसरी दुआ यह है कि परवरदिगारा मुझे जल्दी से मदीना पहुंचा दे। नन्ही सी बच्ची को मदीना का नाम सुनना अपना वतन याद आया। हाथों को उठा के दुआ मांगी परवरदिगारा जैसे सकीना से वतन छुड़ा इस बच्ची को इसका वतन मदीना जल्दी से पहुंचा दे। फिर पूछा बता तेरी तीसरी दुआ क्या है? कहा मेरी तीसरी दुआ यह है कि खुदा मुझे जल्दी से मेरे आका हुसैन मेरी शहजादी जैनब से मिला दे। अब ये जुमला सुनना था ना जनाब जैनब तड़प के कहती है ए बीबी क्या तू हुसैन को पहचानती है? तू जैनब को पहचानती है? उसने कहा कि कायदन ऐसा क्यों कहती हो? क्या मैं अपने मौला को ना पहचानूंगी? क्या मैं अपनी शहजादी जैनब को ना पहचानूंगी? एक मरतबा कहा ए उम्मे हबीबा तुमने नहीं पहचाना, बालों को हटाया चेहरे से कहा उम्मे हबीबा मैं ही तुम्हारी शहजादी जैनब हूँ। वो देखो नौ के नज़ा पर जो सर है वो हुसैन मौला का सर है। एक मरतबा उम्मे हबीबा तड़प गई, जो पानी का कुजा हाथ में था वो ज़मीन पर गिर गया, बच्ची को पानी मैसर ना आया। एक मरतबा तड़प कर कहती है शहजादी आपकी ये हालत है तो मुझे ज़रा बताओ अब्बास कहाँ है? एक मरतबा जनाब जैनब ने ऊँटों के टापों के दरमियान में इशारा किया, इशारा करके कहती है उम्मे हबीबा वो देखो मेरे अब्बास का सर है। अगर अब्बास होता तो ना हम कैदी बनते, अब्बास होता तो ना हमारे सरों से चादरें लूटी जाती। अल्लाह अकबर उम्मे हबीबा बर्दाश्त न कर पाई, गश खा के जमीन पर गिर गई और इस दुनिया से रुखसत हो गई। अज़ादारो जनाब जैनब ने कहा भैया जो तेरे मसाइब को न सुन सकी और दुनिया से रुखसत हो गई, अरे न जाने जैनब ने मसाइबों को अपनी आंखों से देखा अपने कानों से सुना और सुनकर बर्दाश्त कर रही। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़न बिकज़ाइन तस्लीमन लिअम्रे। परवरदिगारा तुझे वास्ता मुझे तने पाक बारा इमाम चहरदा मासूम का हमारे इन आंसुओं को रुमाल जहरा में जगाता फरमा। परवरदिगारा अहले हरम पर पड़े हुए मसाइबों का वास्ता, उन पर पड़े हुए तकलीफ़ों का वास्ता, उन पर पड़े हुए मुसीबतों का वास्ता। परवरदिगारा तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमा, तमाम तकलीफ़ों को आसान फरमा, तमाम मुश्किलों को आसान फरमा। परवरदिगारा जो जिस भी तरह से मौला की अज़ादारी कर रहे फ़र्श बिछा रहे हैं परवरदिगारा उनकी अज़ादारी को कबूल फरमा। परवरदिगारा जल्द से जल्द हमें हज ज़ियारत का शरफ मुशर्रफ़ फरमा। परवरदिगारा हमारे इमाम की रोज़ों की हिफाज़त फरमा, हमारे मुश्तहिद किराम की हिफाज़त फरमा। परवरदिगारा जिनके ज़रिए से ये फ़र्श अज़ा मुनक़िद की जा रही है, बिछाई जा रही है परवरदिगारा, हैदर टीवी के ज़रिए परवरदिगारा उनकी तमाम मुश्किलात को, उनकी तमाम तकलीफ़ों को, उनकी तमाम परेशानी को दूर फरमा और इसी तरह से सफ़े अज़ा बिछाने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल। बाजार शाम दरबार शाम, बाजार शाम दरबार शाम।